10 रुपए का स्प्रिंग लगाएं और अपनी बाइक को बेआवाज बनाएं। सबसे पहले दोस्तों आप बाइक के इंजन की आवाज़ चेक करें और फिर ये स्प्रिंग लगाना कहाँ पे, किस तरह लगाना, ये भी बताता हूँ। तो आवाज़ देखिए आपने कितनी ज़्यादा खतरनाक आवाज़ है। आवाज़ हम ख़त्म करेंगे सिर्फ ये स्प्रिंग लगा के, लेकिन ये स्प्रिंग मिलेगा कहाँ से ये भी बताऊंगा और ये किस तरह लगाना है ये भी बताऊंगा। वीडियो को लाइक कर दें और वीडियो को शेयर भी कर दें। सबसे पहले दोस्तों हमने जो है इसके नीचे 2 अदद बोल्ट लगे होते हैं। 14 नंबर वाला बोल्ट हमने खोलना, ये वाला, ये बोल्ट आप देख रहे हैं, इसको हमने खोल लेना। इसकी कुछ एहतियात भी हैं, वो भी आपके साथ शेयर करूंगा। तो ये देखें, ये स्प्रिंग जो है ये हमने बाहर निकाली, ये नरम स्प्रिंग है। अब ये वाला हार्ड स्प्रिंग हम दोबारा लगाएंगे इसके अंदर। ये वाला स्प्रिंग जो है हमने लगा के नीचे से ये नट लगा देना। ये जो चीज़ है ये मैंने आपको बताई है, ये आपने जब लगानी है जब आपकी बाइक की टाइमिंग चेन बिल्कुल आवाज़ करने लग जाए। तो ये हमने नट लगा दिया। आप खुद भी घर में कर सकते हैं, कोई इतना मुश्किल काम नहीं है। तो दोस्तों हम फाइनली दोबारा बाइक को करने लगे स्टार्ट। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल बाइक बेआवाज हो चुकी है और सिर्फ 10 रुपए का स्प्रिंग है। ये स्प्रिंग आपने स्पेयर पार्ट वाले को बोलना है कि हमें ब्रेक राड वाला एक स्प्रिंग दे दे। ये स्प्रिंग आप खुद भी इंस्टॉल कर सकते हैं। 10 रुपए का स्प्रिंग आएगा और बिल्कुल आपके सामने बाइक बेआवाज हो चुकी है। वीडियो को शेयर कर दे ताकि किसी और दोस्त का भी फायदा हो। आईडी पे पहली बार आए ज़रूर फॉलो कर ले ताकि इस तरह की आपको वीडियो मिलती रहे। वीडियो देखने का शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।